नमस्कार दोस्तों, टोसेक्स सिरप एक खांसी की दवा है, लेकिन इस सिरप को डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पर ही दिया जाता है। टोसेक्स सिरप के अंदर जो कंपोजिशन है वो है कोडीन फॉस्फेट, जो कि नारकोटिक दवा है। इस सिरप का गलत इस्तेमाल करने की वजह से, मिसयूज़ करने की वजह से यह आपको सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर के पर्चे पर ही मिलती है। यह सिरप तब दी जाती है जब किसी और दवा से खांसी ठीक नहीं हो पाती है। दोस्तों, कोडीन कफ प्रेजेंट है जो कि खांसी को ठीक करता है। इस दवा का गलत इस्तेमाल ना करें, डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। ऐसे ही हेल्थ टिप्स रिलेटेड जानकारी के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।